तो दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त पारिश शर्मा फ्रॉम आर्टिफैक्टर। आज हम बात करेंगे गीगाबाइट के GeForce RTX 2060 6GB GDDR6 गेमिंग ग्राफिक कार्ड की, और मैं आज आपको इसकी अनबॉक्सिंग दिखाऊंगा और मेरे साथ बने रहें वीडियो की एंडिंग तक। गीगाबाइट के इस गेमिंग ग्राफिक कार्ड को एक्टो कंप्यूटर लुधियाना सुंदरनगर से परचेज किया गया है। तो दोस्तों यह है गीगाबाइट का GeForce RTX 2060 गेमिंग ग्राफिक कार्ड। इसमें डबल फैन सिस्टम और विंड फोर्स डिजाइन है, यानी कि अल्टरनेट स्पिनिंग के कारण आपके कार्ड को बेस्ट कूलिंग मिलती है। और इसमें 90 mm के फैंस हैं और 2 कॉपर हीट पाइप्स हैं जो इसको ठंडा रखती हैं। जो इसकी बैक है ना, वो मेटल ब्लैक प्लेट से बनी हुई है जो इसको मजबूती प्रदान करती है। इसमें 6GB GDDR6 192 बिट मेमोरी इंटरफेस है, 14000 मेगाहर्ट्ज की मेमोरी क्लॉक है, DirectX 12 को सपोर्ट करता है और फ्रंट में 3 डिव और एक HDMI पोर्ट मिलता है। और इस कार्ड के लिए आपको मिनिमम 500 वॉट की हैवी सप्लाई चाहिए। मैक्सिमम 1775 मेगाहर्ट्ज कोर क्लॉक स्पीड है। तो इसकी रेफरेंस कार्ड स्पीड है वो 1680 मेगाहर्ट्ज की है। आपको एक क्विक गाइड और एक CD मिलती है बॉक्स में। And wish I could have been. I've never got no regret. The hours I've been putting in. So take a chance on faith. Your mind's a boundless place. So take a chance, take a chance. So take a chance. और इस कार्ड में 8 पिन कनेक्टर मिलते हैं। इसका कार्ड साइज नीचे स्क्रीन में मेंशन दिया गया है। इसका CUDA कोर्स 19020 है। इसकी बैंडविड्थ 336 GB है।